सर्दियाँ आ रही हैं, अब लोगों को प्यार होगा, शादी होगी, ब्याह होगा और मुझे खांसी होगी, जुकाम होगा, बुखार होगा। प्यार करोगे तो परेशान रहोगे, शादी करोगे तो उदास रहोगे और मुझे फॉलो करोगे तो हंसते रहोगे। बहुत से लड़का शादी करने से डरे कि बीवी बर्तन धुलवाएगी। अरे 10 मिनट में धुल जावे।